45 सीड सीरीज़ का 16 सीड है अफ्रीकन मैरीगोल्ड गेंदे का, जो कि एक एनुअल प्लांट है। हम इसे साल में कभी भी उगा सकते हैं, डायरेक्ट या फिर सीडलिंग ट्रांसप्लांट दोनों से। बीजों के अंकुरित होने का समय 4 से 10 दिन और फूलों के खिलने का समय 7 से 8 हफ्ते का होता है। इसके बीजों को उगने के लिए सनलाइट और डार्क दोनों ही प्लेसेस में ये उग जाते हैं। हैप्पी का